Hello students, in aldehyde, ketones and carboxylic acid, we completed the IUPAC nomenclature as well as the common nomenclature of aldehyde and ketones. Now we proceed towards to the most important part, it's the preparations or method of the preparations of aldehyde and ketones. So in our textbook, most of the method that we have to understand in prior section, so they cannot give the detailed informations in our textbook. For example, in the preparations of aldehyde and ketones, right? So there are by oxidations of alcohols, so they mentions only that aldehyde and ketones are generally prepared by the oxidations of primary and secondary alcohols respectively. It means that oxidation of primary alcohol gives aldehyde and oxidations of a secondary alcohol gives ketone. But in our unit number 11, class 12, means in our alcohol, phenol and ether portions, so this topic that we have to understand in a very deep manner, right? But today, I think so, it's my responsibility कि मुझे क्या करना पड़ेगा कि ये जो है मैं एक बार फिर से आपके साथ वो जो oxidations of alcohols है उसको भी मैं अपना जो थोड़ा rewind portion है वो मैं आपके साथ share कर सकूं. थोड़ा इसमें नयापन क्या आएगा, क्योंकि आपने एक बार oxidations of alcohols अच्छी तरह से किया हुआ है, लेकिन organic की दिक्कत ये है कि आप continuous उसका जो रियाज करेंगे, जैसे हम बोलते हैं practice करेंगे तो ही वो उसको मेमोराइज होगा. अगर थोड़ा भी कॉन्टेक्ट इसका छूट गया तो वो फिर से याद आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. तो इसलिए मैं बाय ऑक्सीडेशंस ऑफ अल्कोहल्स मैं फिर से एक बार, लेकिन थोड़ा जल्दी जल्दी मैं आपको थोड़ा बताना चाहता हूं. वी नो दैट द ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स, राइट, विच इज इन्वॉल्व द फॉर्मेशन ऑफ कार्बन ऑक्सीजन डबल बॉन्ड विद द क्लीवेज ऑफ एन OH एंड CH बॉन्ड. हमने यहां पर देखा था यहां से क्लीवेज हो जाएगा और यहां से क्लीवेज हो जाएगा, विच इज कन्वर्टेड इन टू सी डबल बॉन्ड एंड H2 इज रिलीज्ड. सो सच अ क्लीवेज एंड फॉर्मेशन ऑफ बॉन्ड अकर्स इन ऑक्सीडेशन रिएक्शन बिकॉज देर इज अ रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन. इट मीन्स दैट इट्स ऑक्सीडेशन एंड इट इज ऑल्सो नोन एज अ डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शन. बट दिस डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शन देयर लॉस ऑफ हाइड्रोजन dihydrogen from an alcohol molecule. So depending upon the oxidizing agent used as a primary alcohol is oxidized to an aldehyde which turn in oxidized to a carboxylic acid. But which type of the oxidizing agent that we have to used, if we use a strong oxidizing agent such as acidic potassium permanganate, so it's converted into carboxylic acid from alcohol directly. But if we take a CrO3 or PCC, right? So such a type of concept that we have to already understand in our prior portion. So it's oxidized up to aldehyde because they are not that much strong oxidizing agent, but they are the mild oxidizing agent. Okay. So once again, different manner, alcohols on controlled oxidation, mind well, here the word is controlled oxidations, give aldehyde or ketones, whereas primary alcohols gives aldehyde and secondary alcohols give ketones. Okay, but the common oxidizing agent used as a acidified K2Cl2O7 or aqueous or alkaline KMnO4, chromic anhydride, chromic trioxide and H2SO4. If we perform these reactions, primary alcohol, right, with the help of K2Cl2O7 and H2SO4, so first is converted into aldehyde. For example, methanol is converted into formaldehyde, ethanol is converted into acetaldehyde, likewise benzyl alcohol is converted into benzyl alcohol. But the aldehyde formed in this process are readily oxidized to carboxylic acid if it's allowed to the remain in the reaction mixture, right? So that's the point. So for example, other reagents, for example, a number of other reagents have been developed for the selective oxidations of primary alcohol to aldehyde, means to prevent the oxidations of aldehyde to carboxylic acid. So for time to time, so some of there are the Collins reagents or Corey's reagent, right? What is in the Collins reagent? So we have to take a primary alcohol
in here in this case we have to take a 1-gem-2 complex of chromium trioxide and pyridine. So it's a 1 mole and it's a 2 mole pyridine in CH2Cl2 as a solvent. It's a this solvent is a non-polar solvent and it's a non-polar solvent, right? So in the Corace reagent we have to take a 1-gem-1-gem-1 complex of chromium trioxide, pyridine and hydrochloric acid. So which can be written like in this manner in CH2Cl2. This is called as an pyridinium chlorochromate, right? Pyridinium chlorochromate. So it's the best reagent, pyridinium chlorochromate, which is converted primary alcohol to aldehyde, right? So for this but what is the benefit of this reagent? Oh, the benefit of this reagent is like that. अभी मैं जो आपको थोड़ा थोड़ा इसमें थोड़ा नीट का और जे डेवली का भी थोड़ा ब्लेंड इसमें मैं डाल रहा हूं. देखिए आप, मेरे पास एक कंपाउंड है. ये कंपाउंड है, आप देख लीजिए, ये साइक्लोहेक्स 2-in-1 है. This is a OH is connected with a 2 carbon, so it's a secondary in nature. Definitely it gives a ketone. लेकिन इसमें मैंने डबल बॉन्ड भी डाला हुआ है. सो इट्स साइक्लोहेक्स 2-in-1. सो दिस रिएजेंट मीन्स PCC, राइट, विच डू नॉट अटैक ऑन द डबल बॉन्ड. अगर आपको डबल बॉन्ड पे अटैक करना नहीं है तो आपको PCC डालना पड़ेगा. सो ये एक सिलेक्टिव ऑक्सीडेशन का प्रोसेस है और वी गेट अ प्रोडक्ट इज साइक्लोहेक्स 2-in-1. साइक्लोहेक्स 2-in-1. All the reagents like Corace reagents, Colling reagents, sometimes we use the Sarex reagents too. But PCC is more commonly and widely used. So, और भी दो reagents actively use हो सकते हैं, जिसमें से एक है John's reagent, जैसे मैंने for your informations में डाला हुआ है. This देखिए, ये allyl alcohol है. Allyl alcohol है, देखिए, double bond है और OHP है. So it's a solution of CrO3 in H2SO4 in aqueous acetone. Okay, so it also be used to oxidize primary alcohol into aldehyde at room temperature or below 273 to 293 Kelvin or between, right? But if excess of this reagent is used, so aldehyde is further oxidized to carboxylic acid. But what is the unique about this reagent? It's a very selective and does not attack on double bond as well as triple bond. Therefore, it has also been used to oxidize this allylic or benzylic primary and secondary alcohol. If allylic alcohol primary in nature, so it's converted into primary aldehyde, and we know that its pet name of this compound is acrolein. Okay, same way if we have a benzyl alcohol, so it's converted into corresponding their corresponding aldehyde. Sometimes we have to use a active manganese dioxide too, right? So active manganese dioxide in CH2Cl2, it's also gives the same type of the product. What is the advantage of these reactions? Because they are mild and neutral conditions at room temperature, and compared to the KMnO4 and K2Cl2O7, so it's a selective oxidations reaction. So this is all about the ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल. मैंने अल्कोहल आपकी जो बुक है उसमें इतना डिटेल्स में नहीं दिया हुआ है, फिर भी मैंने आपको थोड़ा मेमोराइज करने के लिए मैंने थोड़ा उसमें ज्यादा आपके साथ डिस्कशन किया है कि ताकि आपको उसको अच्छी तरह से पढ़ सके. देखिए, ये सेकेंडरी अल्कोहल है विच इज कन्वर्टेड इंटू कीटोन. लाइकवाइज इज अ प्रोपेन टूल इज कन्वर्टेड इंटू एसिटोन. सेम वे साइक्लोहेक्सेनॉल इज कन्वर्टेड इंटू साइक्लोहेक्सेनॉन, राइट. दूसरा मेरे पास जो मेथड है वो दूसरा मेथड मेरे पास क्या है. सो दूसरा मेथड मेरे पास है वही, ये भी हमने किया हुआ है, बाय डीहाइड्रोजीनेशन, बाय डीहाइड्रोजीनेशन ऑफ अल्कोहल्स. ये वही है, ऑक्सीडेशन ही है, लेकिन हमने डीहाइड्रोजीनेशन के लिए यहां पे हमने ये कॉलिंग, स्कोरे और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की बजाय हम क्या लेंगे, सिल्वर हैवी मेटल्स लेंगे, जैसे Ag है और Cu है, और उसके ऊपर से अल्कोहल का वेपर्स हम पास कराएंगे. तो ये भी हमने पढ़ लिया है आगे यूनिट नंबर 11 क्लास 12 में. देखिए, फिर से मैं एक बार आपको बता रहा हूं कि व्हेन द वेपर्स ऑफ अ प्राइमरी एंड सेकेंडरी अल्कोहल आर पास्ड ओवर हीटेड कोपर, लाइकवाइज फॉर एग्जाम्पल इफ आई हैविंग RCH2OH, सो दिस RCH2OH इन प्रेजेंस ऑफ हैवी मेटल्स लाइक कोपर
at near about 573 Kelvin, right? This 300 degree centigrade temperature. So it's converted into aldehyde, right? Same way, if we have a secondary alcohol, likewise, secondary alcohol. So this secondary alcohol is also reacts with the copper at near about 573 Kelvin temperature. So it's converted into respective ketone. So dehydrogen, what is the meaning of here? You have you see that two hydrogen, they are removed. So it's a present dehydrogenation reactions and aldehyde or ketone are formed. So ye bhi humne puri tarah se wo jo mera prior lesson tha usme humne confirm kar liya hai. तीसरा भी ऐसा ही है, लेकिन मैं आपको इसलिए हर बार बता रहा हूं क्योंकि आप दो बार, तीन बार, चार बार इसका रिवाइज करेंगे तो आपको अच्छा रहेगा. दिस इज फ्रॉम हाइड्रोकार्बन. नाउ फ्रॉम हाइड्रोकार्बन, ओके. सो इन दिस हाइड्रोकार्बन प्रोसेस, ओके, इन दिस हाइड्रोकार्बन प्रोसेस तो हम क्या, उसका ओजोनोलाइसिस में हमने पहले डाला हुआ है. जैसे इसमें फर्स्ट मेथड है by reductive ozonolysis of alkenes. हम हाइड्रोकार्बन में हमारे पास अल्केन है, अल्कीन है, अल्काइन है और एरीन है, चार लोग है. तो हम फर्स्ट वन अल्कीन का ओजोनोलाइसिस हमने वो 11th स्टैंडर्ड हाइड्रोकार्बन लेसन में बहुत बढ़िया तरीके से मैंने पढ़ाया हुआ था. आप उसका वीडियो भी एक बार देख लीजिए कि ये जो है कौन सा मेरा जो वीडियो है, आप एक बार हाइड्रोकार्बन में वो मैंने सभी में पीछे मेंशन भी किया हुआ है कि दिस इज द रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस ऑफ अल्किन. तो मैं आपको दो या तीन एग्जाम्पल के साथ मैं आपको फिर से समझाना चाहता हूँ. अल्किन्स रिएक्ट्स विद ओजोन, राइट. सो फर्स्ट दे फॉर्म ओजोनाइट कंपाउंड्स. But we know that these ozonate compounds are highly unstable in nature. So which is upon subsequent reductive cleavage with zinc dust and water gives the aldehyde and ketone. So for example, if I having a CH2, double bond CH2, when it reacts with ozone in presence of, for example, chloroform or CCl4 at near about 196 Kelvin temperature. So first, the compound is like that. This is CHO. This is CH2. This is ozonite compound. What is the name of this compound? This is nothing but it's a ethylene ozonide. Okay. Now, selective means for reductive cleavage of this. Okay, with the help of zinc, water, so it's removed with the zinc oxide, and यहाँ से और यहाँ से दोनों से cleavage निकलेगा उसका. तो we get a 2 mole of formaldehyde. So this is methanol or formaldehyde. तो ये मैंने पहला, एक दूसरा भी आप देख लीजिए. जैसे मैं आपको बता रहा हूँ CH3 है, मेरे पास CH है, double bond है, CH है, CH3 है. When ozonolysis can take place at near in presence of chloroform or CCl4 at near about 196 Kelvin temperature. तो पहले हम क्या करेंगे, CH3 है, यहाँ पे CH है, यहाँ से ozonolysis हो जाएगा CH3 और यहाँ पे ozonolysis हो गया, right? अब further हम इसका zinc और H2O से करेंगे तो zinc oxide यहाँ से निकल जाएगा, ये reductive cleavage हो जाएगा और हम यहाँ पे क्या मिलेगा हमें, 2 mole of CH3CHO, 2 mole of ethanol हमें यहाँ से मिल जाएगा, फाइन. ऐसे एक और मैं आपको बता रहा हूँ, आप थोड़ा ट्राई कीजिए, राइट. यहाँ पे C है, डबल बॉन्ड C है, CH3 है, उसका मैं ओजोनोलिसिस करवा रहा हूँ क्लोरोफॉर्म या CCl4 की प्रेजेंस में. Near about 196 Kelvin temperature is required. आप पोस्ट कर दीजिए और आप एक बार देख लिए, अपनी तरह से ट्राई कीजिए क्या होगा, ओके ओके. तो इसमें ये आंसर आ जाएगा हमारा, CH3 है, C है, CH3 है, यहाँ पे O, फिर यहाँ पे C, O, O
और यहां पे क्या आ जाएगा CH3 और CH3. सो दिस इज अ ओजोनाइट कंपाउंड, इट्स हाईली अनस्टेबल इन नेचर. सो नाउ द दिस क्लीवेज ओके इन प्रेजेंस ऑफ जिंक इन वॉटर ओके विच गिवस वॉट सो विच गिवस टू मोल ऑफ एसीटोन CH3 सी डबल बोंडो CH3. कहीं ऐसा भी होता है कि एक एल्डिहाइड और एक कीटोन भी मिलता है, दोनों एल्डिहाइड मिलेंगे दोनों कीटोन मिलेंगे. सो ये जो है वो मैंने आपको बाय रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस ऑफ अल्किन्स जो आपकी बुक में उसने ऐसा ही बोल दिया है कि आप देखिए यूनिट नंबर 13 क्लास 11 का आप देख लीजिए. जो आज मेरा जो लेक्चर है पूरा लेक्चर वो जस्ट एक प्रकार का आपके पास रिविजन ही है. जैसे मैं आपको यहाँ पे अपनी बुक में जो आपको बताया हुआ है वो मैं आपको फिर से वो जो दूसरा मेथड हमने डाला हुआ है सेकंड वन ये है बाय हाइड्रेशन ऑफ अल्काइंस. क्या लिया हुआ है बाय हाइड्रेशन ऑफ ये भी हमने पूरा पढ़ाया हुआ है हा? पूरा हमने लिया हुआ था अल्काइंस से उसका हमें पानी आपको डालना है. जैसे एडिशन ऑफ वॉटर टू इथाइन इन द प्रेजेंस ऑफ H2SO4 एंड मर्क्यूरिक सल्फेट गिव्स एसिटाल्डिहाइड एंड ऑल अदर रिमेनिंग अल्काइंस गिव्स कीटोन इन दिस रिएक्शन. सो ये हमने पूरा तैयार किया ही हुआ था फिर भी मैं आपके पास एक बार और से मैं आपको रिवाइज हो सके इसी वजह से. जैसे मेरे पास इथाइन है इसमें पानी मैंने डाला हुआ है इन प्रेजेंस ऑफ डाइल्यूट H2SO4 प्लस HgSO4 इट्स नियर अबाउट 333 केल्विन टेम्परेचर 333 केल्विन टेम्परेचर. तो क्या होगा जैसे हम इसका रिएक्शंस करेंगे ओके नियर अबाउट 60 डिग्री सेंटीग्रेड से इसका रिएक्शंस करेंगे तो फर्स्ट आई गेट अ CH2 डबल बॉन्ड CHOH. आपको क्या करना है एक पाई ब्रेक कर देना है यहां पे H डालना है यहां पे OH क्योंकि ये सिमेट्रिक है इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो जैसे हम रिएक्शंस इसका करेंगे तो हमें फर्स्ट वन विनाइल अल्कोहल मिलेगा विनाइल अल्कोहल बट वी नो दैट विनाइल अल्कोहल इज अनस्टेबल इन नेचर सो विच इज टोटोमोराइज इसका क्या हो जाएगा टोटोमेरिज्म हो जाएगा राइट सो विच इज टोटोमोराइज इनटू व्हाट सो इनटू CH3CHO एंड वी गेट अ प्रोडक्ट इज एसीटाल्डिहाइड. ये एक ही है एसीटिलिनेसा जो एल्डिहाइड आपको दिखा रहा है बाकी के जो रिमेनिंग आप देखेंगे जैसे मैं आपको एक और एग्जांपल बता रहा हूं CH3C ट्रिपल बॉन्ड CH का वी नो दैट द नेम ऑफ द कंपाउंड इज प्रोपाइन. प्रोपाइन व्हेन रिएक्ट विद वाटर इन प्रेजेंस ऑफ डाइल्यूट H2SO4 एंड मर्क्यूरिक सल्फेट एज अ कैटालिस्ट नियर अबाउट 60 डिग्री सेंटीग्रेड सो इट्स अ मार्कोनी को एडिशन बिकॉज इट्स असिमेट्रिक. So, in the case of water, so which is split into two parts, H plus and OH minus, the OH minus is a more electronegative, which is attached to the those carbon who having a lesser number of a hydrogen. So, yahan pe koi hydrogen nahi, to yahan pe OH aa jayega. To hume ye compound milega, CH3 hai, C hai, yahan pe CH2 aa jayega, yahan pe OH aa jayega. Hume malum hi hai, iska naam kya hai, prop hai, one hai, in hai, aur two all hai. Right? फिर उसको हम टोटोमोराइज करेंगे ओके तो क्या हमें मिलेगा कीटोन मिलेगा. तो सभी में कीटोन आएगा एक्सेप्ट एसिटिलीन में ही एल्डिहाइड आपको मिलेगा. सो हियर व्हाट इज द ड्रॉबैक ऑफ दिस यहां पे क्या हो जाएगा तो यहां के जैसे फॉर योर इन्फॉर्मेशन हम ये ऐसा जैसे HCHO है यहां पे HCHO राइट विच इज कैन नॉट बी प्रिपेयर्ड बाय दिस मेथड. यहां से ये नहीं मिलेगा हमें राइट क्योंकि अल्काइन एक कार्बन का तो होता ही नहीं है जैसे मीथेन जैसा कुछ होता नहीं है. तो ये मैंने आपको यहां पे दिखाया हुआ है राइट तो हमने आज जो हमारा जो लेक्चर है वो मैंने पूरी तरह से एज अ प्रिपरेशन ऑफ एल्डिहाइड एंड कीटोन्स की वजह से मैंने समझाया. यानी हम जो प्रोसेस करना चाहते हैं उसमें एल्डिहाइड भी मिल सकता है कीटोन भी मिल सकता है एल्डिहाइड कीटोन बोथ मिल सकता है. लेकिन नेक्स्ट सेशंस में हम क्या करेंगे खाली एल्डिहाइड ही बनाएंगे. सो ओनली द प्रिपरेशंस ऑफ एल्डिहाइड एंड देन ओनली द प्रिपरेशंस ऑफ कीटोन. लेकिन आज हमने जो यहां पे बताया हुआ है सो इट्स अ प्रिपरेशंस ऑफ एल्डिहाइड एंड कीटोन्स बोर इन अ सेम मेथड ओके
तो आप उसको, क्योंकि आज का जो मेरा लेक्चर है वो सिंपली वन टाइप ऑफ रिविजन लेक्चर ही था, लेकिन आपको आ गए हाइड्रोकार्बन और वॉट एवर द लेसन ऑफ हेलो एल्केन्स, तो आपको जो करना है तो वो आपको यहां से मिल जाएगा। थैंक यू वेरी मच।